हेलो फ्रेंड्स, फातिमाज़ वर्ल्ड के इस नए वीडियो में आप सभी का वेलकम करती हूँ। मौसम में बदलाव होने की वजह से हेल्थ से जुड़ी छोटी छोटी सी परेशानियाँ जैसे सर्दी, खांसी, जुकाम, एलर्जी का होना एक आम बात है। यह रोग जब एक बार लग जाता है तो जल्दी से दूर होने का नाम नहीं लेता। इतना ही नहीं, रात को चैन की नींद तक लेना दुश्वार हो जाता है। ऐसे टाइम पर लोग डॉक्टर को दिखा के दवाई लाते हैं, लेकिन इनका जल्द कोई असर नहीं होता। इसलिए आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कुछ ऐसे घरेलू तरीकों के बारे में जिन्हें अपनाकर आपको झट से आराम मिलता दिखाई देगा। सरसों और हल्दी। अगर कफ ज्यादा हो तो 100 ग्राम सरसों पीसकर उसमें 100 ग्राम हल्दी मिलाएं और इन दोनों को भून लें। फिर इसको 5-5 ग्राम सुबह शाम शहद के साथ लें। इससे सर्दी, जुकाम, खांसी की परेशानी भी गायब होती दिखाई देगी। दालचीनी और जायफल काफी फायदेमंद होता है। इन दोनों को बराबर क्वांटिटी में पीसकर सुबह शाम लेने से जुकाम ठीक हो जाता है। तुलसी की पत्तियां चबाने से जुकाम और फ्लू दूर रहता है। खांसी और जुकाम होने पर इसकी पत्तियां पीसकर पानी में मिलाएं और काढ़ा तैयार कर लें। इसे पीने से आप काफी राहत महसूस करेंगे। अमरूद को गर्म राख या बालू में भूनकर खाया जाए तो पुराने से पुराना जुकाम भी ठीक हो जाता है। इलायची सर्दी जुकाम को दूर करने में बहुत फायदेमंद है। 2 ग्राम इलायची के दाने और सोंठ को पीसकर शहद में मिला लें। इसको चाटने से खांसी झट से गायब होती दिखाई देगी। अदरक। अगर आप कफ वाली खांसी से परेशान हैं तो रात को सोते टाइम दूध में अदरक उबाल कर पिएं। अदरक की चाय पीने से भी जुकाम में फायदा होता है। इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आप मेरे वीडियो फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पर लाइक, कमेंट करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।